पाणीपाग विभाग पक्षर वर्तमान समय आसूची किछि बड़ खबर। उत्तर बंगोपसागर तथा संलग्न बांग्लादेश और पश्चिम और उपकूल में शुक्रवार दिन एक लघुचाप सृष्टि होछि। राज्य में यार विशेष प्रभाव रहिबनी, तेबे उत्तर ओडिशा और दक्षिण ओडिशार किछि किछि जिल्लागुड़िक काँ भाँ वर्षा होइपारे बोली पाणीपाग विभाग एभली किछि पूर्वानुमान करिछि। किंतु आगामी सप्ताह में सृष्टि होगा लघुचाप गुड़िक अधिक शक्तिशाली हेबो एवं यह सीधासलख ओडिशा आड़े मुआइबा नहीं पूर्वानुमान करा जाउछि। तेबे संपूर्ण रिपोर्ट टी कौन रही चलतु देखा, किंतु ता आगु आपण मैंने वीडियो को लाइक करियंतु, ता सहित चैनल को सब्सक्राइब करी आपण मानकर केउ जिला कमेंट करी जणांतु। तेबे मिलितिबा सूचना मुताबक आसंता 12 किंबा 13 तारिख बेलू केंद्रीय बंगोपसागर में एक लघुचाप सृष्टि हेबो। परवर्ती समय यह अधिक शक्तिशाली हेबो। मात्र केते लघुचाप केते घनीभूत हेबो एवं केउ आड़े को गति करिबो ताहा स्पष्ट होई नाही। हेले लघुचाप सृष्टि होई घनीभूत हेबार 34 रु 67% संभावना थिबानी भारतीय पाणीपाग विभाग आकलन करिछि। अन्यपटे भारतीय पाणीपाग विभाग पक्षर गुरुवार जारी होइतिबा विस्तारित परिसर आकलन बुलेटिन रे एभली आशंका करा जायछि। आईएमडी रो यह आकलन पर संभाव्य लघुचाप और यार तीव्रता को नहीं नाना कल्पना जल्पना सृष्टि होछि। वर्तमान देश दक्षिण पश्चिम मौसुमी अपसारण प्रक्रिया आरंभ होइछि। आउ दिन केइटा मध्यरु ओडिशार संपूर्ण मौसुमी अपसारण होजिबार संभावना रहिछि। एबे ओडिशा रे कुहुड़ी सहित प्रबल काकर पड़ुथिबारु यह मौसुमी अपसारण आवाज भाव जना पड़ुछि। मौसुमी अपसारण पर जे सब घूर्णिबल किंबा लघुचाप सृष्टि हुए ताहा अधिक शक्तिशाली होता है। तेणु प्रत्येकटी लघुचाप उपरे आईएमडी समेत अन्य आकलनकारी संस्था माने तीक्ष्ण नजर रखि थांती। सेथिपाई संभाव्य लघुचाप प्रति समस्त दृष्टि रही है। अन्यपटे वर्तमान केंद्रीय बंगोपसागर में सामुद्रिक स्थिति और पाणीपाग जनित कारक गुड़िक समुद्र को अशांत करिबारे लागिछि। एठारे समुद्र तापमात्रा 22 रु 32 डिग्री सेल्सियस रहुछि। तेणु संभाव्य लघुचाप घनीभूत कराइबारे सामुद्रिक तापमात्रा वृद्धि एक बलिष्ठ वातावरण सृष्टि करुछि। सूचना था कि अक्टोबर 1 रु डिसेम्बर पर्यंत मौसुमी परवर्तीकालीन बात्या ऋतु भाव गणना कराए। अतीत में यह समय मध्य एकाधिक बात्या आसथिबा बेले यह द्वारा ओडिशा रे बहु क्षतिग्रस्त होइछि। अक्टोबर मासरे आसुवा बात्यागुड़िक अधिक शक्तिशाली होता है और प्रचुर वर्षा पवन कराए। अन्यपटे आसंता 24 घंटा मध्य राज्य में बालेश्वर, भद्रक, मयूरभंज, मालकानगिरी, कोरापुट, रायगड़ा और गजपति में स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा होइपारे। 6 तारिख में उत्तर और दक्षिण ओडिशा और 7 तारिख में उपकूल ओडिशा और दक्षिण ओडिशार विभिन्न स्थान में हालुकर मध्यम धरणर वर्षा संभावना अच्छी। किंतु आसंता 7 दिन पर्यंत बड़ वर्षा बा विस्तृत अंचल में वर्षा संभावना नहीं बोली आंचलिक पाणीपाग केन्द्र निर्देशिका डॉ मनोरमा महांती कहते।